जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। आज बात करेंगे खर्राटे के बारे में। जिन लोगों को खर्राटे आते हैं, खुद तो आराम से सो जाते हैं, लेकिन पड़ोसी को नहीं सोने देते हैं। उनके लिए एक शानदार चीज़ बता देता हूँ। आप देसी गाय का घी गुनगुना करके नाक में डालिए, 2-2 बूँद डालिए, काफ़ी है। उससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। और यदि आप साथ में भ्रामरी प्राणायाम करते हैं, तो आपको जल्दी रिलीफ मिलेगा। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें, जिससे ये जानकारी आपके सगे संबंधियों तक भी पहुंच सके। जय हिंद।